चलो आओ देखते हैं हमारी दुनिया जानवरों को कैसी दिखती है। सबसे पहले हमारी प्यारी बिल्ली, इसे दुनिया बिल्कुल कलरलेस दिखती है, मतलब ब्लैक एंड व्हाइट। अब तुम्हारा दोस्त यानी कि कुत्ता, इसे दुनिया पीली और नीली दिखती है। और घोड़े को दुनिया कुछ ऐसी दिखती है क्योंकि इसकी आंखें साइडों में होती है। अब मेंढक, ये भाई रहता है अलग ही नशे में क्योंकि इसे वही चीज दिखती है जो हिल रही होती है, बाकी इसे पूरी दुनिया ब्लर दिखती है। अब ईगल, इसकी आंखें आंखें नहीं है तो मैग्नीफाइंग ग्लास है क्योंकि जैसे तुम्हें सिर्फ ये सड़क दिख रहा है पर ये तो इसकी दरारें भी देख सकता है।